बाहर है पाउस का वातावरण, तो कुछ खास तो बनना बनता है ना। तो चलो बनाते सोया के पॉपकॉर्न। उससे पहले ये बताना ये वीडियो आप कौन से शहर से बग रहे हो। अगर ये पॉपकॉर्न आपने एक बार खा लिया ना तो बार बार बना के खाओगे। तो चलो देखते कैसे बनाते हैं। पहले सूखी मिर्ची लेनी है, उसे 15 से 20 मिनट भिगोना है। अब धनिया, लहसुन, अदरक लेना है, काली मिर्च पाउडर, हींग, नमक और गरम मसाला लेना है। 1 चम्मच मैदा, 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर लेना है और इसकी पेस्ट बनानी है। सोयाबीन को गर्म पानी में भिगो के निचोड़ के लेना है। अच्छे से मसाले में कोट करना है, कुरकुरे के चूरे में कोट करना है और एकदम भारी से फ्राई करके लेना है। आइयो रुम्बा नल्ला, ऐसा टेस्टी लगता है ना कि क्या बोलूं। ऐसे मुंह में जाते ही करारा और अंदर से सॉफ्ट सॉफ्ट। अरे भाई इसको गर्मा गर्म ही खाने का, समझिए। लाइक शेयर फॉलो करें।